अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो एक पेयर के बारे में है। तो उस पेयर की जो है वो फ़ीमेल मर गई है। अब क्या कर सकते हैं यार, बहुत दुख हो रहा है। तो उस पेयर की फ़ीमेल मर गई है। उस फीमेल ने 2 बच्चे निकाले थे जो अभी मटकी के अंदर ही पड़े हुए हैं। तो फीमेल अभी तक पिंजरे के अंदर ही है। मैं आपको दिखाता हूँ, येलो कलर की फ़ीमेल है। आपको मैंने प्रोग्रेस दिखाई थी तो उसमें वो फ़ीमेल भी थी। तो चलो मैं आपको वो फ़ीमेल दिखाता हूँ। वो केज नंबर 7 में है, ये नीचे पड़ी हुई है। तो चलो मैं आपको क्लोज। तो फ्रेंड्स, ये है वो फ़ीमेल। ये बहुत दुख हो रहा है यार, इसके 2 बच्चे थे, मर गई है। हालांकि इससे कुछ भी नहीं हुआ था, रात को ये बिल्कुल ठीक थी दाना पानी खा के, और सुबह मैंने उठ के देखा तो ये मरी हुई थी। तो अब इसको क्या हुआ पता नहीं, हार्ट अटैक हुआ होगा। यही एक तरीका है, जो बजीज़ मर जाते हैं अचानक, और कोई तो मसला नहीं होता। तो इसके बच्चे भी मैं आपको दिखाता हूँ। 2 बच्चे हैं, वो भी काफ़ी छोटे, अभी वो मटकी के अंदर ही पड़े हुए हैं। तो मैं देखता हूँ, अगर मेल उनको फीड करवाता है तो ठीक है, नहीं तो हैंड फीडिंग करवा लेंगे। तो हैंड फीडिंग का तरीका भी आपको मैं बताऊँगा। अगर उन्हें हैंड फीड करवाया तो, अगर नर ने उन्हें खिलाया तो 80% चांस तो ये है कि नर उन्हें खिलाएगा। अगर नर नहीं खिलाता तो फिर जो है मैं ख़ुद ही उन्हें हैंड फीडिंग करवाऊँगा। तो ठीक है व्यूअर्स, चलो चलते हैं, मैं आपको अपने बजीज़ दिखाता हूँ। ये जो नर है, तो फ्रेंड्स ये है मेल, ये मटकी के ऊपर बैठा हुआ। इसकी फ़ीमेल मर गई है बेचारी। तो अभी मैं इसके आपको बच्चे चेक कराता हूँ। अंदर 3 बच्चे हैं। तो काफ़ी दुख हुआ यार। ये नर अभी देखते हैं इन्हें फीड करवाता है या नहीं करवाता। अगर नहीं कराएगा तो हम जो है इसे देखें, उदास बैठा हुआ बिल्कुल, क्योंकि क्या करें यार। तो ठीक है, और मैं इसके आपको बच्चे दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स देखें, ये हैं इनके बच्चे, ये 3 बच्चे हैं। तो काफ़ी दुख हो रहा है यार। ये 3 बच्चे हैं, देखते हैं इनको अगर मेल फीड करवाता है तो ठीक है, अगर नहीं है तो मैं इन्हें हैंड फीड करवाऊँगा। तो ठीक है व्यूअर्स, या बच्चे हैं, 3 बच्चे हैं इसके, माशाल्लाह काफ़ी अच्छे हैं यार। छोटे बच्चे हैं काफ़ी, एक इनमें बड़ा है, बाकी 2 छोटे हैं। तो ठीक है व्यूअर्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।